ये हम लोग का पगलाहाट के आगे एक छोटा फार्म है। सब छोटा बड़ा गोरू सब है यहाँ पे। छोटा रेंज के आदमी लोग आके ले सकते हैं इधर गोरू। भाई लोग का नंबर दे देंगे। ये देखिए, ये भी एक छोटा गोरू, अच्छा क्यूट सा, पूरा गोल मटोल है, देख सकते हैं आप। छोटा ही हाइट है सब। यहाँ ये वाला गोरू बिक गया है। ये देखिए वाइट गोरू भी है दो। यहाँ एक अंडुल भी है, देख सकते हैं आप। दादा हम लोग के हैं, भाई लोग गाय ले रहे हैं एक। चलिए, अस्सलाम वालेकुम। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को।